हेलो फ्रेंड्स, आज हम करने वाले हैं डेल लैपटॉप में इंस्पिरॉन 3520 सीरीज़ में SSD एंड रैम इंस्टॉलेशन। आप देख सकते हैं ये SSD हम इसमें इंस्टॉल करेंगे एंड 4GB रैम इंस्टॉल करेंगे। ये लैपटॉप स्लो बूटिंग हो चुका है पूरा। आज हम इसको 5% 10% इसको जो है सो बूस्टअप करेंगे और स्पीड में इंक्रीज़ करेंगे। ये आप देख सकते हैं, इसका मॉडल नंबर है डेल इंस्पिरॉन 3520 सीरीज़। चलिए अब हम इसको इंस्टॉल करते हैं। लैपटॉप ओपन करते हैं। फर्स्ट हम इसका बैटरी रिमूव करेंगे। यहाँ से एक लॉकिंग है इसका, हम बैटरी इसका रिमूव कर रहे हैं। ये बैटरी रिमूव हो चुका है। अभी हम इसका जो है सो स्क्रूस ओपन करेंगे। आपको 1 बाय 1 इसके स्क्रूस ओपन करने का है। आपको 1 बाय 1 इसमें स्क्रूस ओपन करने का है। इसके बैक साइड के सारे स्क्रूस इसके ओपन हो चुके हैं, आप देख सकते हैं। इसमें स्क्रूस कुछ भी नहीं है अभी हम इसका जो है सो कीबोर्ड निकालेंगे। इसका कीबोर्ड के नीचे भी स्क्रूस रहेंगे, आई थिंक सो। आपको यहाँ पर लॉक्स रहेंगे, 1 2 3 4 लॉक्स रहेंगे। आपको ये लॉक्स रिमूव करना है। देख सकते हैं आप लॉक। नॉर्मली आप इजीली इसको ऐसा रिमूव कर सकते हैं। फिर सेकेंड लॉक अंदर पुश करना है, थर्ड एंड फोर्थ। ये कीपैड आपका निकल चुका है। यहाँ पर आपको इसका लॉक रहेगा नीचे, तो इसका आपको लॉक ओपन करना है। ये लॉक ओपन हो चुका है। अभी हम इसका कीबोर्ड भी निकाल दिए हैं। अभी आप देख सकते हैं, हम इसको वापस से लॉक कर देंगे। फिर इसका हम DVD निकालेंगे इधर से। इसका DVD आपको इधर से निकल गया है। बाकी के आप इसमें स्क्रूस चेक करना रहेगा कि स्क्रूस आपको इधर है या नहीं है। अभी तो इसमें स्क्रूस नहीं है अभी मेरे लैपटॉप में। तो इसमें अभी हम यहाँ पर इंस्टॉल करेंगे 4GB रैम। ये देख सकते हैं आप, 4GB रैम है, DDR3 4GB रैम। अभी हम इसमें रैम इंस्टॉल करेंगे। ये नॉच देख के आपको रैम इंस्टॉल करना है। अभी हम इसमें रैम फिक्स कर दिए हैं। अभी हम इसको ओपन करेंगे। बेसिकली आपको यहाँ से ओपन करना है। यहाँ पे इसका एज रहेगा, ये ट्यूज़र है, आपको ट्यूज़र से ओपन करना रहेगा। बेसिकली स्लोली आपको इसको ओपन करना है। ये ओपन हो चुका है। अभी हम इसको निकालेंगे इधर से। आप देख सकते हैं, आप इजीली इसको रिमूव कर सकते हैं थोड़ा सा पुश करके। तो यहाँ पर आपको एक स्ट्रिप है जो लैपटॉप के ऑन ऑफ बटन की है, तो हम इसका स्ट्रिप यहाँ से भी निकालेंगे। ये स्ट्रिप हम निकाल दिए हैं। अभी हम इधर से इसको इसका टच पैड निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं, अभी आगे के स्ट्रिप्स जो है सो यहाँ पर है, हम इसका भी स्ट्रिप निकालेंगे। अभी हम इसका जो है सो इसमें यहाँ पर SSD इंस्टॉल करेंगे। इसमें देख सकते हैं, यहाँ पर SSD इंस्टॉल करेंगे एंड यहाँ पर आपका रैम तो ऑलरेडी इंस्टॉल हो चुका है। अभी हम इसका थोड़ा जनरल सर्विस भी कर देंगे। जो इसका फ़ैन में डस्टिंग है, आप देख सकते हैं इसमें कितना डस्ट आया है फ़ैन के अंदर। हम वो भी आज क्लीन करेंगे इस वीडियो में। आप भी घर बैठे ऐसा वर्क कर सकते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, फॉलो करिए एंड कमेंट्स करिए। जितना हो सका उतना वीडियो को शेयर करिए। अभी हम यहाँ से इसका हार्ड ड्राइव निकाल लिए हैं। अभी हम इसमें SSD फिक्स करेंगे। इसमें SSD फिक्स हो चुका है। अभी यहाँ पर ये इसका हीट सिंक पेस्ट रहेगा जो लैपटॉप को कूलिंग देगा, हम उसको भी निकालेंगे। अभी इसको रिमूव करेंगे स्क्रूस। ये डिस्प्ले का केबल है, आपको इसका डिस्प्ले का केबल भी निकालना है इधर से स्लोली। ये डिस्प्ले का केबल निकल चुका है यहाँ से। एंड सेकंड आपको इसका फ़ैन रहेगा, फ़ैन का कनेक्टर ही आपको यहाँ से भी निकालना है। आप देख सकते हैं यहाँ फ़ैन का कनेक्टर है। इसको स्लोली
निकाल सकते हैं, निकल चुका है। अभी हम इसका हीट सिंक निकालते हैं। आप देख सकते हैं इसमें कितना डस्ट है फ़ैन में। टोटली ये डस्ट की वजह से आपको जो है सो लैपटॉप हीटअप होता है। मैं अभी आपको इधर का भी ओपन करके बताऊंगा। और आप देख सकते हैं यहाँ पर इसका पेस्ट भी पूरा ड्राई हो चुका है और ये प्रोसेसर का भी पेस्ट ड्राई हो चुका है। आज हम इसमें पेस्टिंग भी करेंगे, इसका डस्टिंग क्लीनिंग भी करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। आपको ये हम ये लैपटॉप बाजू लगाएंगे। सबसे पहले आपको एक बेसिकली टिश्यू ले लेने का या कॉटन क्लॉथ जो भी आपको क्लीन करने के लिए हम इसका पेस्ट क्लीन करेंगे। ये ड्राई हो चुका है पूरा पेस्ट। अभी हम इसका फ़ैन ओपन करेंगे इधर से। इसके 2 स्क्रूस हैं। हम इसके 2 स्क्रूस ओपन कर चुके हैं। अभी आप इसको देख सकते हैं। नॉर्मली हम इसको ऐसा इधर से निकालेंगे। आप देख सकते हैं अभी मैं इसको निकाल रहा हूँ। इसका लॉकिंग है इधर, मैं इसका लॉक निकाल चुका हूँ। ये लॉक्स रहते हैं, आपको यहाँ पर थोड़ा देख के निकालना पड़ेगा। आप देख सकते हैं कि कितना डस्ट है इसके अंदर। ये डस्ट की वजह से आपको जो है सो पूरा एयर एग्जॉस्ट नहीं होगा इसमें, तो ये आपको थोड़ा क्लीन कर लेने का रहेगा। बेसिकली आप जो है सो ब्रश रखते हैं घर में या हार्डवेयर की शॉप से भी आप नियर बाई से ले सकते हैं। इसको हम क्लीन करेंगे डस्ट को ये पूरा। फिर हम इसमें फ़ैन में भी क्लीन करेंगे, इसके फ़ैन को भी। यहाँ का भी हम डस्ट क्लीन कर देंगे पूरा। फिर बैक साइड से भी हम थोड़ा रिमूव कर देंगे इसका डस्ट नॉर्मली। अब हम इसको वैक्यूम करेंगे, थोड़ा डस्ट क्लीन करेंगे इसमें। ये रहा वैक्यूम, आप भी ले सकते हैं, तो आप नॉर्मल ब्रश से भी कर सकते हैं। मेरे पास वैक्यूम है तो मैं इसमें वैक्यूम से क्लीन कर रहा हूँ। अभी मैं इसको वापस से फिक्स कर दूंगा पूरा फ़ैन को। ये इसके लॉकिंग है, तो मैं वापस इसको ऐसे ही बिठाऊंगा इसमें। ये लॉक हो चुका है। अभी मैं इसके स्क्रूस लगाऊंगा वापस। बेसिकली आपको इतने लैपटॉप ओपन एंड क्लोज के लिए एक स्क्रू ड्राइवर का रिक्वायरमेंट रहेगा, जो आप ऐसा स्क्रू ड्राइवर बेसिक नियर बाई शॉप से परचेस कर सकते हैं। ये हमारा फ़ैन रेडी हो चुका है। अभी आप देख सकते हैं ये स्मूथली फिर रहा है, पूरा डस्टिंग वस्टिंग कुछ भी नहीं है अभी इसमें। अभी हम ये लैपटॉप में क्लीन करेंगे थर्मल पेस्ट। यहाँ पर पेस्ट है इसका प्रोसेसर का जो ओल्ड वाला है, हम इसको भी रिमूव कर देंगे इधर से। आप देख सकते हैं कि मैं इसको यहाँ से रिमूव कर चुका हूँ। एंड हम इसको यहाँ पर पेस्ट अप्लाई करेंगे प्रोसेसर के ऊपर। आप देख सकते हैं ज़्यादा भी नहीं कम भी नहीं, नॉर्मल पेस्ट आपको अप्लाई करना है इसमें। बेसिकली आपको ये ऑनलाइन में मिल जाएगा, अमेज़ॉन पे भी मिलेगा या नियर बाई शॉप में इसको बोलते हैं थर्मल पेस्ट, आपको मिल जाएगा ये। आप इसकी घर बैठे भी सर्विस कर सकते हैं इजीली। अभी मैं इसका हीट सिंक फिट कर रहा हूँ इसमें। तो हीट सिंक फिक्स करने से पहले मैं इसको थोड़ा ब्रश से भी ये साइड का एरिया क्लीन कर लूँगा। ये लैपटॉप में देख सकते हैं आप कितनी डस्ट है, मैं ये पूरी डस्ट क्लीन करूँगा। नॉर्मली मैं ब्रश कर रहा हूँ, उसके बाद मैं इसमें को वैक्यूम कर दूँगा पूरा। अभी मैं इसको वैक्यूम करूँगा, आप देख सकते हैं डस्ट कैसा निकलेगा। आपका ये लैपटॉप का भी डस्ट पूरा क्लीन हो चुका है। अभी हम इसमें फिक्स करेंगे इसका हीट सिंक। आप इसको सर्विस के बाद भी कर सकते हैं, ब्लोअर के बाद भी आप लगा सकते हैं। हम इसके नॉच देख के लगाएंगे। अभी हम लगा चुके हैं। आपको 1 बाय 1 स्क्रू फिक्स करना है इसके। आपको पूरा स्क्रू फिक्स नहीं करना है, आप एक 50-50% जो है सो इसके स्क्रू फिक्स करिए कि ताकि इसको पूरा फिक्स हो जाए स्क्रूस के इसमें। अभी हम उसके पूरे फिक्स कर देंगे स्क्रूस।
अभी आप देख सकते हैं हम इसमें लगा रहे हैं डिस्प्ले केबल। हम ये डिस्प्ले केबल लगा दिए हैं एंड उसमें हम लगा रहे हैं इसका फ़ैन का कनेक्टर। ये देख सकते हैं कई कनेक्टर लग रहा है, लॉक हो चुका है कनेक्टर ये। अभी हम इसमें पूरा रेडी कर चुके हैं। अभी इसका कवर लगाएंगे, बेस कवर। आप बेसिकली ब्रश से इसका कवर को भी क्लीन कर सकते हैं नॉर्मली। ये आपको यहाँ पर SSD ऑलरेडी फिक्स कर चुका हूँ मैं। आपको ध्यान रखने का है कि SSD और रैम तो मैंने लगा दिया है। कोई कनेक्शन आपको डिस्कनेक्ट जो भी कर रहे हैं आप उसको वापस से कनेक्ट करना रहेगा। मैंने इसमें डिस्प्ले केबल डिस्कनेक्ट किया है, फ़ैन का कनेक्शन डिस्कनेक्शन किया था, तो मैंने इसमें दोनों भी लगा दिया है। अभी मैं इसका कवर फिक्स कर रहा हूँ। आप देख सकते हैं, आप नॉर्मली जब भी ओपन कर रहे थे ब्रश से क्लीन कर लीजिए, आपका डस्ट भी क्लीन हो जाएगा लैपटॉप का पूरा। बेसिकली इसको फिक्स करेंगे। अभी उसको लॉक कर रहे हैं। अभी हम इसका स्विच लगाएंगे ऑन ऑफ बटन का इधर। ये आप देख सकते हैं मैं यहाँ पर स्विच लगा दिया हूँ। उसके बाद आपको यहाँ लॉक करना रहेगा। यहाँ पे आपको प्रॉपर करना है लॉक, नहीं तो आपको लैपटॉप ऑन होने के लिए डिस्टर्ब करेगा। एंड सेकेंड मैं इसका DVD भी फिक्स कर दूंगा इसमें। ये DVD रहा इसका, मैं इसके DVD स्लॉट में DVD लगा के इसको DVD भी फिक्स कर दूंगा। अभी इसके स्क्रू से DVD के मैं DVD का भी स्क्रू फिक्स कर दूंगा इधर से। ये स्क्रू इसका नहीं होगा, आई थिंक इसका दूसरा स्क्रू है, तो आपको ध्यान रखने का है कि यहाँ पर स्क्रू एक बार चेक करके डालना रहेगा आपको। ये भी स्क्रू फिक्स कर दिया है मैंने। अब इसका कीबोर्ड लगाएंगे हम यहाँ पर। 2 3 इसके स्क्रूस। ये रहा इसका कीबोर्ड। हम इसका कीबोर्ड भी लगाएंगे इधर। अब हम इसका कीबोर्ड इंस्टॉल करेंगे, इसमें फिक्स करेंगे। आप देख सकते हैं इसका बैक साइड का कनेक्टर रहेगा। आप ये लॉकिंग ओपन करके इसमें लगाना है इजीली। आप इसका कनेक्टर फिक्स हो चुका है, मैं लॉक कर दिया हूँ। अभी यहाँ से इसको मैं इजीली लॉक चेक कर लेना, पूरा इधर से लगा हुआ रहना। इसके बाद लॉकिंग करना है आपको। ये लॉक हो चुका है। अभी हम इसका बैक कवर से स्क्रूस लगाएंगे। हम पहले इसके इधर से लगाएंगे स्क्रूस। अभी इसके स्क्रूस इधर 2 है और अभी हम इसका बैटरी क्लीन करने देंगे पूरा। बैटरी में भी डस्ट है। अभी हम इसका बैटरी लगाएंगे इसमें। ये बैटरी फिक्स हो चुका है। अभी हम लैपटॉप को ऑन करेंगे, थोड़ा डस्ट क्लीन करेंगे लैपटॉप से जो निकला है सो डस्ट। अभी मैं इसका चार्जर लगाऊंगा इसमें। आप देख सकते हैं लैपटॉप ऑन हो चुका है। अभी हम जा रहे हैं बायोस में। अभी देख सकते हैं बायोस में आ चुका है ये। यहाँ पर देख सकते हैं इसमें DVD राइटर में कोई CD था, उसके लिए आपको डिस्टर्ब कर रहा था। आप यहाँ पर देख सकते हैं इसका रैम एंड यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर 8 GB रैम बता रहा है आपको। एंड यहाँ पर कोर i5 आपको वो रहेगा प्रोसेसर 3rd जनरेशन का। और हम यहाँ पर जो डाले हैं SSD यहाँ पर रहेगा, देखिए RRX 128 GB 2.5 SATA SSD। अगली वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, कमेंट्स करिए और जितना हो सके उतना अपने फ्रेंड सर्कल में वीडियो को शेयर करिए।